हेलो स्टूडेंट्स आई एम कोदे वेलकम टू माय सेशन इनके एक्सरसाइज 14.2 ला फर्स्ट सम सॉल्व பண்ணலாம் ஃபேக்டரைஸ் தி ஃபாலோயிங் எக்ஸ்பிரஷன் கொடுத்திருக்காங்க சில எக்ஸ்பிரஷன்ஸ் கொடுத்திருக்காங்க இதுக்கு ஃபேக்டர்ஸ் நம்ம கண்டுபிடிக்க போறோம் சோ இதல பாத்தீங்கன்னா ஃபர்ஸ்ட் சம் a² + 8a + 16 னு கொடுத்திருக்காங்க சோ இதுக்கு எந்த ஐடென்டிட்டி அப்ளை பண்ணலாம்னு பாருங்க இதல பாத்தீங்கன்னா இங்கேயே ஸ்கொயர் வேரியபிள் வந்து ஸ்கொயர்ல இருக்கு கடைசி நம்பர் வந்து உங்களுக்கு வந்து ஸ்கொயர் நம்பர்ல இருக்கு ஓகே அப்படி இருந்தா நம்ம இந்த இந்த ஐடென்டிட்டி யூஸ் பண்ண முடியும் ஓகே சோ இத பாத்தீங்கன்னா இந்த ஃபார்ம்ல இருக்கு a² + 2ab + b² சோ இத வந்து நம்ம செக் பண்ணிக்கலாம் இப்போ இதல வந்து பாத்தீங்கன்னா a = a அடுத்து வந்து b = இது வந்து 4 ஸ்கொயர் ஏனா b ஸ்கொயர் இல்ல அப்ப 4 ஸ்கொயர் ஸ்கொயர் நம்பர் அப்ப பாத்தீங்கன்னா உங்களுக்கு b வந்து 4 வரும் இப்போ இத வந்து நம்ம இந்த ஈக்குவேஷன சப்ஸ்டிட் பண்ணி இதுக்கு ஈக்குவலா இருக்கான்னு செக் பண்ணிப்போம் சோ a ஸ்கொயருக்கு நம்ம a தான் வரும் a² + 2 a வந்து a உங்களுக்கு நெக்ஸ்ட் b வந்து 4 அடுத்து b ஸ்கொயர் 4 ஸ்கொயர் ஓகே சோ இதல வந்து பாத்தீங்கன்னா இப்போ நம்ம a² + 2 4 8 8a வரும் +16 சோ மேல இருக்க அந்த எக்ஸ்பிரஷன் இதுவும் கரெக்டா இருக்கு அப்ப நாம வந்து இதோட ஷார்ட் ஃபார்ம் இத எடுத்து எழுத போறோம் சோ a + b வந்து a வந்து உங்களுக்கு a தான் b வந்து உங்களுக்கு +4 த ஹோல் ஸ்கொயர் சோ உங்க ஃபேக்டர் வந்து பாத்தீங்கன்னா a + 4 த ஹோல் ஸ்கொயர் இத வந்து நீங்க எப்படி எழுதினா a + 4 a + 4 பிரிச்சு எழுதிக்கலாம் சோ த ஃபேக்டர் ஆஃப் திஸ் எக்ஸ்பிரஷன் வந்து a + 4 a + 4 सेकंड सब डिविशन पी स्कोय -10p + 25 सो इत वह पाती फॉर्म अब पाती a² - 2ab + b² इत फ कुछ नाम चेक पड़ी के ए वो पी अंड बी वो फैर अब पाती बी वो फैव वो ओके फॉर्मूल सब्स्टिट्यूट पड़ेंगे पी स्कोय -2 × p × 5 + 5² ओके सो एबी वैल्यू ना सब्स्टिट्यूट पड़ी ना चेक पड़ी पाको पी स्क्वायर -5 × 10 = 10p + 25 एक्सप्रेशन वो आइडेंटिटी यूज़ पड़ा सो इत फॉर्म को नाम शॉर्ट फॉर्म मात्रो इतनी उ पी बी वो फाइव सो पी -5 दी होल स्क्वायर सो इत वो नम्बर फैक्टर वो प्रणोना रे फैक्टर वो पी -5 × p - 5 थर्ड सब्डिविशन 25m² + 30m + 9 कड़ी रे नक्वयर नंबर सो नम ऐडेंटी यूस पड़ना इं प्लस इन प्लस सो ए प्लस बी दूल स्कोयर फॉर्म सो एक्वल टू 5m एना इत वो प्रिचिंग 25 वो 5m × 5m 25m² वो प्लस अब बी वो पाती 3² सो उ बी वो 3 वो इंब से पड़ी पापम இந்த ஐடென்டிட்டில சப்ஸ்டிட் பண்ணுங்க 5m த ஹோல் ஸ்கொயர் +2 × 5m × 3 + 3² சோ இதல நான் சப்ஸ்டிட் பண்ணியிருக்கேன் இப்போ இத எக்ஸ்பேண்ட் பண்ணீங்கனா 25m² 5m × 5m 25m வரும் +2 × 5 = 10 10 × 3 = 30 30m அடுத்து 3² வந்து உங்களுக்கு 9 வரும் சோ ரெண்டுமே ஈக்குவல் தான் அப்ப இதல சப்ஸ்டிட் பண்ணிக்கலாம் இப்போ பாத்தீங்கன்னா a வந்து 5m and b வந்து 3 த ஹோல் ஸ்கொயர் சோ தி ஃபேக்டர்ஸ் ஆர் 5m + 3 × 5m + 3 फोर्थ सब्डिविशन 49y² + 84yz + 36z² सो इन स्कोयर नंबर सो इत नम्बर एक्वल टू 7 7 7 = 49 सो 7y एंड बी वो पाती 6 6² लिया 6z पटेंगे इन सब्स्टिट्यूट पड़ना ए स्कोयर 7y द होल स्कोयर +2 × 7y × 6z + 6z द होल स्कोयर इतना नम्बर एक्सपेंड पड़िपो 7y × 7y 49y² + इत वो मल्टिप्ले 14 14 × 6 मल्टिप्ले पड़ी 84yz वो अत पाती +6z × 6z 36z² ओके सो इन मैच आगे शॉर्ट फॉर्म अप्ले पड़िपो सो ए वो 7y + b वो 6z द होल स्कोयर ए प्लस बी द होल स्कोयर आइडेंटिटी नम्बर सब्स्टिट्यूट पड़िटोम इतना
ट्वाइस एழுதிங்க 7y plus 6z into 7y into 7y plus 6z ओके फिफ्थ सब्डिविशन 4y स्क्वायर माइनस 8x प्लस 4 कुड़तर कागे सो स्टूडेंट्स नम इधर सॉल्व पन्दर दिक मुलाडी 4 नम कुछ कॉमन आ वैल्यू எழுதலாம் ना अपन उन्हें के ये से एरको सॉल्व पन्दर दिक सो 2x प्लस 1 वरो इबे तेरे भी मल्टीप्लाई पन गए 4x स्क्वायर 4 2 जर 8 8x और कौन अपर 4 1 सा 4 इबे ये द वंदे नम इन द फॉर्मूला एरका नम चेक पन इकला 4 अपडे एरको तो 4 अनेक दिन पन बना इबे वंदे पाती ना इल वंदे ये वंदे उंगल को वंदे x and b வந்து உங்களுக்கு வந்து 1 இப்போ நம்ம இந்த ஈக்குவேஷன சப்ஸ்டிட் பண்ணுவோம் சோ a ஸ்கொயர் வந்து x ஸ்கொயர் அடுத்து பாத்தீங்கன்னா மைனஸ் 2 into x வந்து a into b வந்து 1 plus 1 ஸ்கொயர் சோ இப்போ இத நீங்க மல்டிப்ளை பண்ணீங்கன்னா மைனஸ் 2x प्लस वन सो इन द फॉर्म में इन द फॉर्म में उनके इन दोनों एक्सप्रेशन ना मैच आ गए थे सो इन द शॉर्ट फॉर्म ला ना मैं ये दिख ला सो फोर ए बी वंदे ए वंदे एक्स एंड बी वंदे माइनस वन द होल स्क्वायर ओके सो उनका आंसर वंदे फोर इनटू एक्स माइनस वन इनटू एक्स माइनस वन सिक्स्थ सबडिविजन 121 बी स्क्वायर माइनस 88 बी सी प्लस 16 सी स्क्वायर को पाती रेमे स्क्वायर नंबर इलेवन वो इत वो फोर इंटू फोर सिक्सटीन वो ओके पाती एवं लवन बी अंड बी ईक्वल टू फोर सी सो इन ईक्वेशन सब्स्टिट्यूट पड़ी पाँगा इं माइन वर्दा नम्बर ए माइनस बी द होल स्क्वायर आइडेंटिटी अभी चेक पड़ो इवन बी द होल स्क्वायर माइनस टू इंटू लवन बी इंटू फोर सी प्लस 4c the whole square okay இப்போ இத வந்து எக்ஸ்பிளைன் பண்ணீங்கன்னா 11b வந்து பாத்தீங்கன்னா 121b square minus இத இப்போ மல்டிப்ளை பண்ணீங்கன்னா உங்களுக்கு வந்து 22 22 into 4 பண்ணீங்கன்னா 88 bc வரும் அடுத்து 4 into 4 16 plus 16 c square சோ இது வந்து உங்களுக்கு மேட்ச் ஆகுது சோ இந்த ஐடென்டிட்டில நம்ம சப்ஸ்டிட் பண்ணிக்கலாம் ஷார்ட் ஃபார்ம்ல இப்போ 11b 11b minus 4c the whole square ओके सो फैक्टर्स आर 11b माइनस 4c इनटू 11b माइनस 4c सेवेंथ सब्डिविशन एल प्लस एम द होल स्क्वायर माइनस फोर एलम कुड़तर कांगे सो ये पाती ना एल प्लस एम द होल स्क्वायर इधर फर्स्ट नम्म इन आइडेंटिटी लर्क करना ला इधर नम्म एक्सपेंड पानी रेडी कला सो एल स्क्वायर प्लस टू इनटू एल इंटू एम सो इतनी एल अंड बी वो एम ओके प्लस अम स्वयर अभी एलिंग माइनस फोर एल एलिंग इत रेडेंटी इत सेपरेटाटो इतना पाती नम मल्टिप्ले पड़ी के टू एल एम प्लस एम स्वयर अइनस फोर एल इतने कुछ ओके पाती रेडू लाइक टर्म्स सिंप्लीफाई पड़ी के एल स्क्वायर प्लस इतना सब्ट्रैक्ट पड़ेंगे माइनस फोर टू पड़ी उ इं माइनस वो माइनस टू एल एम वो ओके प्लस एम स्क्वायर सो इत वह पाती फॉर्मला ईडेंटी फॉर्मला रेडेंटी में उतर सो इोड शार्ड फॉर्म पाती एल माइनस एम द होल स्क्वायर सो नहीं प्रिची एल माइनस एम इंट एल माइनस एम सो एट वन ए फोर प्लस टू ए स्क्वायर बी स्क्वायर प्लस बी फोर को पवर वो इनक्रीस पांग टाइम पवर वो ईवन नहीं चेक पड़ी आड पवर नमक संबंध वे मारे सालव पड़नों ईवन पवर इतना पाती वो नम ए स्क्वायर एना पवर इनक्रीस नेक्स्ट वो बी वो बी स्क्वायर इंब इतना चेक पड़ी इतनी ए वर ए स्क्वायर द होल स्क्वायर அடுத்தது प्लस टू इंटू ए स्क्वायर टू एबि इलिया बि स्क्वायर அடுத்தது प्लस बी स्क्वायर द होल स्क्वायर इतना एक्सपेंड पड़ेंगे ए पवर फोर प्लस टू ए स्क्वायर बी स्क्वायर प्लस बी पवर फोर सो इत मैचा सो उटी पाती शार्ड फॉर्म ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर वो द होल स्क्वायर
एक्सपेंड पड़ी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इनटू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू फॉर वाचिंग.